इस दे उत्ते हुण बहुत सारे जिहड़ा काफला दिन ब दिन वड्डा हो रहा है। टोरंटो दे विच मैंबर पार्लीमेंट जिहड़े रूबी सहोता ने उन्हां ने एक मीटिंग दा इंतजाम कीता जिस दे विच वैंकूवर दे ते टोरंटो दे कुछ लोग सन जिस दे विच पत्रकार भी शामिल सी अते नाल एयर कैनेडा दे अधिकारी उस दे विच शामिल होए। बड़े पॉजिटिव माहौल दे विच मीटिंग हुई। जिहड़ी प्रेजेंटेशन सर समीप सिंह होरां ने कीती ਉਹ ਬੜੀ ਕਨਵਿੰਸਿੰਗ ਸੀ। ਅੱਜ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਰਹੇ ਅਪਡੇਟ ਦੇਣ ਲਈ ਸਮੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਸਰ ਸਮੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਿੰਨ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਰੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿਆਂ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵਸ਼ਾਲੀ ਸੀ ਅਤੇ ਉਸ ਮੀਟਿੰਗ ਬਾਰੇ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਗੱਲਬਾਤ ਸਾਡੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੋ। ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਮਾਹੌਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਏਅਰ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸੁਣੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ ਤੇ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਅਹਿਮ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ ਤੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਰੈੱਡ ਐਫ ਐਮ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਸ ਵਕਤ ਵੱਡਾ ਵੱਡਾ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਯੋਗਦਾਨ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਸਰਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਟ ਦੇ ਸਟਿਲ ਕਾਲ ਇਟ ਕਿ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਫਲੈਗ ਕੈਰੀਅਰ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਧਰਤੀ ਜਿਹੜੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਲੈਂਡ ਕਰੇ। ਸੋ ਇੱਕ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਉੱਦਮ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਨੇ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਇਸ ਤੇ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ ਹਾਂ। ਪਰ ਇਹ ਅਸਲੀ ਮੁਬਾਰਕ ਉਦੋਂ ਹੋਏਗੀ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਏਅਰਲਾਈਨ ਭਾਵੇਂ ਏਅਰ ਕੈਨੇਡਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈ ਮੁੜ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨੂੰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਜਾਂ ਵੈਂਕੂਵਰ ਨਾਲ ਜੋੜੇਗੀ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਏਅਰਲਾਈਨਸ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ, ਏਅਰ ਕੈਨੇਡਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਏਅਰ ਕੈਨੇਡਾ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਪਟੀਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਨਵੰਬਰ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਦਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਐਮ ਪੀ ਵਿਸ ਐਮ ਪੀ ਸਰਾਏ ਤੇ ਹੋਰਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਆਏ ਤੇ ਪਟੀਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਸੇ ਤਹਿਤ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਅੱਗੇ ਵਧੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੇ ਐਮ ਪੀ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਪਹੁੰਚ ਕੀਤੀ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਕੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਾਂਝਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਤੇ ਉਸ ਸਾਂਝੇ ਕੰਮ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਉਹ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸੇ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲ ਦੋ ਮੁਲਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਫੀ ਮੀਡੀਆ 'ਚ ਵੀ ਆਇਆ ਹੁਣ ਕਿ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੰਤਰੀ ਜੋਤੀਰਾਦਿੱਤਿਆ ਸਿੰਧਿਆ ਤੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਓਮਰ ਅਲਗਬਰਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੱਲ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਮੰਗ ਉੱਠੀ ਹੈ ਕਿ ਫਲਾਈਟਾਂ ਵਧਾਈਆਂ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਉਸੇ ਤਹਿਤ ਕੜੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕੱਲ ਐਮ ਪੀ ਸਹੋਤਾ ਨੇ ਮੁੜ ਤੋਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਮੰਗ ਉਠਾਈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮੰਤਰੀ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਉਹਦਾ ਸਟੇਟਸ ਕੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ, ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਰੂਬੀ ਸਹੋਤਾ ਦੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਕਰਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਇਸ਼ੂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਲਿਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇਹੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇੱਕ ਟੋਰਾਂਟੋ ਤੋਂ ਸਿੱਧੀ ਫਲਾਈਟ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਉਤਰੇ ਅਤੇ ਵੈਂਕੂਵਰ ਤੋਂ ਸਿੱਧੀ ਫਲਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਉਤਰੇ। ਏਅਰ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਏਅਰਲਾਈਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਸਾਡੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਏਅਰਲਾਈਨਸ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਵੈਂਕੂਵਰ ਫਲਾਈਟ ਮੁੜ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਂਕੂਵਰ ਤੋਂ ਰਸਤੇ 'ਚ ਕਿਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਫਿਰ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਹ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਤੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਫਲਾਈਟ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ 2017 ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਲੋ ਕਾਸਟ ਏਅਰਲਾਈਨ ਹੈ ਸਕੂਟ, ਉਹਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਫਲਾਈਟ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ 1 ਮਈ ਤੋਂ 5 ਦਿਨ ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ। ਪਰ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਵੈਂਕੂਵਰ ਫਲਾਈਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਨਾਲ ਦੋਵੇਂ ਇੱਕੋ ਏਅਰਲਾਈਨਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਰਟ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਤੇ ਫਿਰ 5 ਘੰਟੇ ਰੁਕ ਕੇ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਵੈਂਕੂਵਰ ਸਿੱਧੀ ਫਲਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਤਕਰੀਬਨ 24 ਘੰਟੇ ਉਹ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਲਾਸਟ ਮੰਥ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਰਲ ਮੈਨੇਜਰ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੈਂਕੂਵਰ ਤੋਂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਜਾ ਕੇ ਸਟੇ ਹੈ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 15-16 ਘੰਟੇ ਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਘਟਾ ਕੇ ਸਿਰਫ 3-4 ਘੰਟੇ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਇਹ ਫਲਾਈਟ ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ 7 ਦਿਨ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਲਾਨ ਹੈ ਕਰਨ ਦਾ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਸ਼ਨਸ ਵੀ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ
वैनकूवर सिर्फ 24 घंटिया में, किराया भी घट है एयरलाइन का स्कूट का अमृतसर, बट इट विल बी सिंगापुर एयरलाइन फ्रॉम सिंगापुर टू वैनकूवर। सो साडे काफी जोड़े स्टूडेंट्स ने उत्ते ऑलरेडी ट्रैवल कर रहे हैं जी, सो एक ये ऑप्शन खुल गई है। उन्होंने सिंगापुर ने सियाटल भी फ्लाइट शुरू कर दी है, कतर एयरवेज भी है, सो दीज आर ऑल द पॉजिटिव डिवेलपमेंट जो असं हिम्मत कर रहे हैं सारे जाने ते हो रही ने। ऑब्वियसली तुसी मेंशन किया कि जी एयर कैनेडा मीटिंग भी हुई है, उन्होंने गवर्नमेंट जो भी रिलेशन है उन्होंने स्टाफ के नुमाइंदे सन, जी असी अपनी मंग है उन्हों तक पहुंचा दिती है, ते अपना जोड़े अंकड़े ने असी सारे उन्होंने मुड़ तो दिते ने। सो देखो अपनी टीम नाल किस तरह विचार करते हैं, तो उस तो अगे जी होएगी जी गलबात उसका भी सानू उम्मीद है कि उन्होंने टीम सारा अंकड़े देख के ते फिर अगला स्टैप लेगी। दरअसल सारी जी गलबात चलनी है अखीर तो जी ये फ्लाइट है डालर के फंगा ना उड़नी है, और जी गलबात चली सी कि फर्स्ट क्लास दियां टिकटां दे संबंधी कंसर्न सी कुछ, मैं भी उन्होंने दसना चाहिया कि प्रोस्पैरिटी साड़ी कम्यूनिटी इन्नी आ 26 सीटां दे विचों 23 24 तां फर्स्ट क्लास दे विच या बिजनेस क्लास दे विच पंजाबी बंदे बैठे हुंदे आ जिन्होंने पंजाब जाना। सो मैनूं लगदा कि जिहड़ी सीटां दी गल है वह जिन्ने भी ट्रैवल एजेंट्स ने उन्हां दी मदद तो बिना संभव नहीं होनी। जिहड़ी ट्रैवल एजेंट्स ने तुसीं उन्हां नूं की कहना चाहोगे, क्योंकि ट्रैवल एजेंट तो सारे दे सारा जहाज़ खरीद लेंदे आ जी, पहले ही खरीद लेंदे सारिया टिकटां ते फिर बेच देंदे आ। जो इस तरीके नाल जिहड़ी वैनकूवर टू लेट्स से अमृतसर साहब फ्लाइट जानी आ, जो पहले ही खरीद सकते हैं उन्हां च समर्था हैगी, मंग हैगी है, तो मेरा ख्याल आ कम होर सौखा हो जाएगा। साडे ट्रैवल एजेंट्स नूं की कहना चाहोगे? हाँ जी जी, एक गल जरूर उठती है कि एक होंगे नितिन साहब VFR विजिटर फ्रेंड रैलेटिव, एयरलाइंस जड़ियां ने वड्डियां वो VFR ते देखदियां ने ट्रैफिक, पर नाल वो देखदियां ट्रेड ते बिजनेस ट्रैवल कितना। ऑब्वियसली बिजनेस क्लास में असीं बिजनेस ट्रैवल नहीं कहांगे, उस बिजनेस जिदा वड्डियां वड्डियां कंपनियां ने ते उहदे विच कदी कदी कंसर्न आंदा है कि जिहड़ी VFR ट्रैफिक हुंदी है सिर्फ पीक टाइम ते हुंदी है अक्तूबर तो लैके मार्च तक, वो बार बार ब्रिटिश एयरवेज ने भी कंसर्न दसे सन। सो उहदे संबंधी जेकर जित तक मैनू जानकारी है कि कई बार ट्रैवल एजेंट्स वालों काफ़ी सीटां चुकियां हुंदियां ने 100 टिकटां अगले 2 महीने लई, तो इसे तरह जेकर उन्हों की गलबात भी हैगी है एयर कैनेडा के सेल्स रिप्रजेंटेटिव नाल, तो असी भी उन्होंने कोशिश करनी है कि साढ़े तक पहुँच कर असी उन्होंने मीटिंग करिए, जेकर सानू वो भी कुछ ट्रैवल एजेंट श्योरिटी देन जा असी करके तो 2 महीने 3 महीने असं उन्होंने दसीए जाके नैक्सट स्टैप, क्योंकि जो उन्होंने कंसर्न है असी वो दूर कर सकी कि असी अभी तो यह भी कह दिता है कि तुम भी सके कि असी तो साढ़े तो कम्यूनिटी इन्नी प्रोस्पैरस कम्यूनिटी है इतों तक कि लोग साढ़े कहें अभी 3 महीने द्लाइटा टिकटा भी खरीदने तैयार हाँ। सो ये बारे जरूर सानू कुछ कम्यूनिटी कट्ठे होकर विचार करके जेकर कंसर्न आता है फिर तो जरूर सानू डेटा जोड़ा है सानू जरूर बहुत लोड़ है वो, तो जेकर कोई भी ट्रैवल एजेंट ने साढ़े संपर्क जरूर कर इस बारे साढ़े ना भी कर सकते हैं, क्योंकि असी सारे इकट्ठे होकर इस समस्या हल करना है। बाकी रही कारगो की गल, कारगो लिए भी सानू जोड़ा है कुछ यतन करके भावें पंजाब सरकार हो गई कुछ इस तरह का सैटअप पंजाब करने की बहुत जरूरत है, तो दूजा जोड़ा इंडस्ट्री का वो भी सानू दसना पेगा कि साड़ी इन्नी इंडस्ट्री पंजाब हैगी है, तो हम असी अपनी जी है कोशिश है वो कर रहे हैं। अपने जोड़े साढ़े साथी ने मोहित धंजू जी, कल उन्होंने भी जिक्र किया उस मीटिंग शिरकत की, और मैं उन्होंने बेनती करनी चाहना कि वो लोकल ट्रैवल एजेंट्स के नाल कोलैबोरेट करके एक मीटिंग रखन, तुसी उस मीटिंग दे विच जूम राही संबोधन कर सकोगे, डिटेल दे सकोगे ताकि अपना तालमेल जिहड़ा ट्रैवल एजेंट्स नाल पहला हो जाए ताकि उस दे आधार दे उत्ते तुसी केस नूं होर बैटर तरीके नाल प्रेजेंट कर सको। हाँ जी तिन साहब जी, जूम नहीं मैं खुद आने तैयार हाँ, एनी टाइम कोई भी होवे एक दिन का नोटिस पे असीं जरूर उस लई खुद परसनली आने तैयार हाँ, तो ऑब्वियसली मोहित है साड़ी जिहड़ी टीम कल आनंददीप सिंह ढिल्लों सी अमृतसर तो भी साढ़े नाल काफ़ी साढ़े सीनियर ने वो सारे असी लगे हुए हाँ। तो मैं एक गल होर दस देव कि जी कल मिनिस्टर ने दसी असी सारे उन्होंने धनवादी हाँ, भावें लिबरल ने भावें कंजरवेटिव पार्टी तो ने ब्रैड वेस एवरीबडी, सो ये जी कल ओपन स्काई की गल की है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वो भी बड़ा डॉजिंग गल हैगी है, क्योंकि इंडिया की कह रहा है कि असी ओपन स्काई दे दें काफ़ी कंट्रीज न पर वो की करते हैं ओपन स्काई देंगे ने सिर्फ 6 एयरपोर्ट्स को कह देंगे ने असं लिबरल कर रहे हैं। सो ये उन्होंने भी एक मैसेज है कि तुसी लिबरल की कर रहे जे तुसी ओपन स्काई 6 नू दे रहे जे, बाकी अमृतसर जां होर जिहड़े एयरपोर्ट्स ने उत्थे तुसी कहिंदे जे कि डोमेस्टिक एयरलाइंस फ्लाइट्स लंघान,
इस रिस्ट्रिक्शन करके अमृतसर एयरपोर्ट से एमीरेट्स से होर एयरलाइन जड़िया ने फ्लाई नहीं कर पा रही। सो इस चीज का असं उन्होंने भी रिक्वेस्ट फिर तो करांगे कि ये तुसी इस तरह कल गल तो उन्होंने की है कि असं वधावे पर ओपन स्काई सिर्फ 6 एयरपोर्ट लिए कर रहे हैं, बाकी लिए उस तरह रिस्ट्रिक्टेड है। पर फिर दस देव जे कि बायोलेटरल लिखिया है उन्होंने कैनेडियन जे पिछले 2013 च होए उस लिखिया 6 एयरपोर्ट कनेडियन कैरियर जा सकते हैं प्लस एनी 6 एयरपोर्ट सिलेक्टेड बाय द कनेडियन कैरियर। सो यह लिखा गया है हम उस तो बाद जो अपलाई करते हैं हम इंडिया से डिपेंड करता है कि वो स्लॉट देंगे या किस तरह भी है पर सानू लगता है कि प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बट एयर कैनेडा मैं दस देव कल तीन साहब साड़ी मीटिंग भी हो रही थी सरप्राइजिंगली अज असी चैक किया क्योंकि अभी चैक करते रहने साड़ी टीम एयर कैनेडा ने अपनी टोरंटो मुंबई की फ्लाइट की बुकिंग फिर तो शुरू कर दी है 1 नवंबर तो। सो असी मीडिया भी पढ़िया कि काफ़ी गलबात पहले आई MP सराय ने भी दसिया जी वॉर लगी है ज होर चीज़ा ने उन्होंने उन्होंने कंसर्न हैगा जो कंसर्न हैगा पर ऑलरेडी उन्होंने बुकिंग शुरू कर दी। तो तुम भी बड़ा वधिया पॉइंट रखा कि वॉर हमेशा नहीं चलनी बिल्कुल। सो ये गल बहुत जरूरी है तो आई थिंक उन्होंने उन्होंने गल सुनी भी गई है तो इस तरह असी इकट्ठे होकर इसको अगे असी ले जाना है। तो जिहड़ी गल ये साडे सुन वालियां नूं भी स्पष्ट कर दिओ कि लुफ्थांजा या होर इस तरह दियां इंटरनेशनल एयरलाइनज ने वह क्यों नहीं अमृतसर साहब जा रही। हाँ जी जी UK दे कैरियर अमृतसर साहब जा सकते हैं तो कुछ ने हुण कोशिश भी कर रहे हैं कुछ नवीं एयरलाइन पता लगा कि कह रहे हैं तो पर कोई भी जर्मनी की नैदरलैंड की KLM एयर फ्रांस पॉलिसी आ जाती ने वो ओपन स्काई के तहत जिन्या मर्जी फ्लाइट दिल्ली में लैके जा सकते हैं पर उन्हों को अमृतसर के हवाई समझौते नहीं है। सो यो गल असी जी है बार बार अपने स्रोतियां भी समझाने साढ़े इतने लास्ट टाइम जो इंटरव्यू हुई थी MP सराय से मेरी थले बड़े कमेंट आए चंडीगढ़ में भी लाओ हलवारे में भी शुरू हो जानी है पंजाब सरकार ने अंतरराष्ट्रीय हवाई बना दिता है ये हवाई समझौते लियाने कमर्शियल एस्पैक्ट होना यह सारे बहुत जरूरी होंगे ने कला लेबल ला के कि हवाई अड्डा बनाता है वो फ्लाइट शुरू नहीं होंगे। सो इस करके जर्मनी एयरलाइनस ने वो अमृतसर जोड़ा है फ्लाइट नहीं शुरू कर सकदियां और रिक्वेस्ट कर सकदियां कि सानू दिओ पर उहदे विच वी जिहड़ा है काफ़ी फिर इंडिया नू उहदा अप्रूवल देना पएगा पर सिंगापुर दियां एयरलाइनस नू मलेशिया दी एयरलाइनस नू ओपन स्काई हैगी अमृतसर लई वो अमृतसर लई जिन्नियां मर्जी फ्लाइट शुरू कर सकते हैं तो उन्होंने शुरू कीतियां भी ने तो यह सिद्ध करता है कि जे इस तरह अलाउ किए जाण एयरलाइनस तो उन्हां दी कामयाबी आस्ट्रेलिया बड़ा कन्वीनियंटली कनैक्ट हो गया है साडी तां सब डिमांड सीधी नहीं है सानू जे जिहड़ी हीथरो शुरू फ्लाइट होई है एयर इंडिया दी असीं वो भी डिमांड रखी है कि कोड शेयर करके एयर कैनेडा दे नाल वो वैंकूवर ते टोरंटो नूं जोड़न साडे पैसेंजर बहुत सारे उन्हां फ्लाइट्स ते भी जाणगे। कल इस मीटिंग तो बाद जिहड़ी पोस्ट डिस्कशन सी अनंत सिंह ढिल्लों ते होर कई जिहड़े दोस्त सी उन्होंने भी यह जिक्र किया लेकिन अज सवेर सार मैनूं टोरंटो तक दोस्त का फोन आया क्योंकि वह 7 तो 3 घंटे अगे आ वह कहिंदे कि एयर कैनेडा ने वेखदिया रह जाना और टाटा वाले एक अपनी एक फ्लाइट वो कहिंदे सीधी शुरू कर रहे वैंकूवर तो टाटा की गलबात कल बहुत थोड़ी चली वाकई टाटा वाले इन्ने हमदर्द ने कि वह पंजाबियों को सीधा अमृतसर साहब न जोड़ना चाहते हैं। हाँ जी जी देखो पहला सारे कहते कि जी अमृतसर लंडन फ्लाइट शुरू हुई है पोलीटिकल है दबाव पै रहा है सिखा खुश हो रहा पर इस समय अमृतसर हीथरो फ्लाइट हफ्ते में 3 दिन कंटिन्यूड है तो बर्मिंगम की फ्लाइट भी कंटिन्यूड है तो विंटर में भी उन्होंने बुकिंग शुरू हो गई है 1 अक्टूबर तो बाद। सो सानू उम्मीद है कि असी भी लैटर लिखी है टाटा तक उन्होंने जे नवे उन्होंने जी मैनेजमेंट है सो सानू उम्मीद है कि वह जरूर जड़ा है वो एयर इंडिया अमृतसर तो वैंकूवर या टोरंटो जरूर आएगी। ताड़ी गल बिल्कुल ठीक है मैं कल एक गल कहने रुक गया कि जेकर एयर कैनेडा नहीं इस तरह करती पर यह गल हुई भी सी थोड़ी देर की जेकर ना करती तो जदों कल जो सारे पैसेंजर इस तरह फ्लाइट शुरू हो गई तो जेकर उन्होंने फ्लाइट सवारियां घटदियां ने तो फिर उन्होंने आपे ही जोड़ा है लॉस जोड़ा चलना पेगा। सो ये सिंगापुर एयरलाइन ऑलरेडी आ रही है अमृतसर उन्होंने रोक नहीं सकते इंडिया वाले भी सो इस तरह जो कनैक्टिविटी शुरू हो गई तो उन्होंने फिर डेटा वेखना पता लगेगा तो यह भी ना हो कि पंजाबी साढ़े इन्ने ना खुश हो जाए कि तुम इस तरह क्यों कर रहे जे साडे नाल ते वो एयर कैनेडा से जाना ही बंद कर दें असं नहीं चाहते पर ताड़ी गल बिल्कुल ठीक है कि असी कोशिश कर रहे हैं इंडिया में भी लीडर्स नूं कह के ते टाटा तक जिहड़ी नवीं है मैनेजमेंट है उन्हां तक एक गल पूरी पहुंचाई जावे ते आई एम श्योर दे आर लुकिंग इन टू इट। ससमीप सिंह तुहाडे याद होएगा कि जापान एयरलाइनस ने एक बार इत्थे सिखां नाल थोड़ा जिहा वितकरा करना शुरू कर दिता सी ज्यों ही वह गल एक सुपरवाइजर तो बाहर निकली तो जापान एयरलाइनस नूं बहुत घाटा पिया सी
सारे मुसाफिर सन जिहड़े होर एयरलाइनस ते जाण लग पए। जे फर्ज़ करो हुण एयर कैनेडा वाले इस तरह ही ना नुक्कर करी जांदे ने या इस गल नूं लमकाई जांदे ने, ध्यान नाल साडी गल गौलदे नहीं, तां जे टाटा वाले इत्थों फ्लाइट ला दिंदे ने तां उहनां दे जिहड़े पैसेंजर ने एयर कैनेडा दे विच, अज जे तुसीं वैंकूवर हवाई अड्डे ते एयर कैनेडा दे जहाज़ च वेखते हो जिहड़ा दिल्ली नूं जा रहा हुंदा, उहदे विच तां सारे लोग पंजाब दे बैठे हुंदे 90% तों वध। सो उहनां ने सारिआं ने फिर टाटा वाली कंपनी चढ़ जाना, तो ये उन्हें घाटा भी पै सकता जिसे कैनेडियन गवर्नमेंट का हिस्सा हो। हाँ जी जी, असं यह मैटर जोड़ा है कल जिस तरह हूँ सिंधिया साहब न उन्होंने मिनिस्टर ने रखा है तो जरूर वो गल टाटा तक भी पहुंचेगी, ट्वीट्स हो रही ने, इंडियन मीडिया कवर कर रहा है, तो असं ईवन परस्यू कर रहे जो सा लीडर भी ने, सिख लीडर भी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस तक, क्योंकि जी हीथ्रो की फ्लाइट थी 550 साल से शुरू हुई थी लंडन की फ्लाइट। सो बिल्कुल जी, जेकर टाटा ने शुरू की तो एयर कैनेडा जी तुम्हें याद होएगा 2002 ने दिल्ली टोरंटो फ्लाइट शुरू की तो 2005 बंद हो गई। वो बंद क्यों हुई थी? क्योंकि अमृतसर टोरंटो फ्लाइट शुरू हो गई थी बर्मिंगम राही। सो होर भी जोड़िया कनैक्टिविटी शुरू हो गई सन। सो जेकर एयर कैनेडा की यो नीति रही कि असी तो उन्होंने डेटा दे भी दिता है, सारे कोविड का आई ओपनर भी हो गया है, तो जेकर उन्होंने यो स्ट्रैटेजी रही कि असी सिर्फ दिल्ली मुंबई में कवर करना है तो उत्थे फ्लाइट्स लैके जानी वा, तो फिर खुद आप जिम्मेवार होंगे जेकर उन्होंने ये रूट जोड़ा है कल बंद करना पाया। पर साड़ी कोशिश है कि वो इस तरह ना हो, असी PMO ऑफिस तक भी जिदा भी हो सके सारे तक पहुंच करनी, जोड़े साडे तो लीडर भी ने जोड़े वो जानते ने सारियां नूं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विच भी, वो जरूर एक गलबात उन्हां तक जरूर करन। एंड देखो ये जी विस्तारा एयरलाइन भी है इंडिया की, वो भी उहदे विच भी टाटा का स्टेक है जी, 51% टाटा का स्टेक है, 49% सिंगापुर एयरलाइन का स्टेक है। सो ये चीज़ा सारिया वो देख रहे हैं। अमृतसर इस समय एक एक सोच लो गुरु रामदास पातशाह या वाहगुरु वालों या परमात्मा वालों, ये सिर्फ सिख धर्म लई नहीं, इत्थे हिंदू धर्म मुसलमान सारिया का सांझा जड़ा है, उत्थे दुर्गियाना मंदिर भी है, होर जगह भी ने, सारे धर्मां दे लोग उत्थे आउंदे ने, ते पंजाब विच कल्ली विजिटर नहीं है, उत्थे होर भी हुण जिहड़ियां इंडस्ट्री है, सानू आस है कि वह वधेगी, ते इहदे विच जिहड़ी पोटेंशियल है वह होर अगे जा के वधन की उम्मीद हैगी है। बिल्कुल जी, अमृतसर साहब हुण इंटरनेशनल डेस्टिनेशन है। समीप सिंह जी, कोई अपने ईमेल या तुसी अपना कोई टेलीफोन या कोई होर पता सुता दे सकते हो जिथे लोग तुहानू संपर्क कर सकन? हाँ जी जी, जरूर साढ़े फेसबुक ते असी फ्लाई अमृतसर इनिशिएटिव, अगेन असी कोई ट्रैवल एजेंसी जां किस तरह नहीं, सारे नूं पता है उपराला है फ्लाई अमृतसर इनिशिएटिव फेसबुक ते भी, इंस्टाग्राम ते भी, ते जे किसी ने मेरे साडे नाल संपर्क भी करना है तो flyamritsarairport@gmail.com flyamritsarairport@gmail.com ते जरूर वो अपने जड़े ने ईमेल भेज सकते हैं, साड़ी वैबसाइट भी हैगी है, तो मेरा नंबर जड़ा है 9375404140, ये मेरा एक नंबर 9375404140, तो जा मेरे ना सीधा भी 937-654-8873 9375648873। सो प्लीज़ इतने आप कोई भी जिस तरह सुजैशन आप इकट्ठे होके, तो मैं फिर तो मुड़ तो धनवादी हाँ सारे मीडिया का, पर खास करके थिन साहब तुम जोड़ा इनिशिएटिव नाल चुकिया उस वेले नवंबर तो पहला भी करते रहे, पर यह जी साड़ी फोकस्ड अप्रोच हुई है ये उदा नतीजा है। कल एक बड़ी वड्डी गल जी हुई है, जी पार्लीमेंट से गवर्नमेंट लैवल तक अमृतसर की डिमांड उठी है, ये पहला कभी नहीं सी होया। सो आओ इस इसे तरह अगे लैके चलीए। सो समीप सिंह जी, बड़ी मेहरबानी थोड़ी और असी बहुत थोड़े धनवादी हाँ कि तुसी इस फाइट नूं होर अगले लैवल ते पहुँचा दिता है, शुक्रिया। थैंक यू जी। सर समीप सिंह डायरैक्ट फ्लाइट टू अमृतसर इनिशिएटिव दे बोल रहे सन। हुण खबरां प्रसारित कीतियां जाणगियां ग्रेट ब्लाइंड। FM